नवजात शिशु में सांस लेने की समस्या, कारण और समाधान। नवजात शिशु में सांस लेने की समस्या गंभीर हो सकती है और तुरंत ध्यान देने की आवश्यकता होती है। ये समस्या समय से पहले जन्म, संक्रमण, फेफड़ों के सही विकास न होने, एलर्जी या जन्मजात दोष के कारण हो सकती है। लक्षण: तेजी से सांस लेना या रुक रुक कर सांस आना, नाक के पास फड़फड़ाहट, सीने में धंसाव या पसलियों के बीच खिंचाव, नीला पड़ता हुआ रंग। उपाय: तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, बच्चे को सीधा और आरामदायक स्थिति में रखें, कमरे में साफ और हल्की हवा बनाए रखें। समय पर इलाज से शिशु को स्वस्थ रखा जा सकता है। अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें 8677887777।